हेल- हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैसेज ट्यून। फ्रेंड्स, जैसे मैं आपको बताने वाला हूँ फ्रेंड्स, इस तरह आप अपने साउंड को ऑन करेंगे फ्रेंड्स। देख सकते हैं मैंने किस तरह ऑन करा फ्रेंड्स। इस तरह आप ऊपर करेंगे फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं मैं आपको क्या बताना था, मैसेज सेंड साउंड। फ्रेंड्स, आपको कोई मैसेज तो साउंड बजता है फ्रेंड्स, वो इसको मैं आपको उसको ऑफ करना बता रहा हूँ फ्रेंड्स। इस तरह आप उसको ऑन कर सकते हैं फ्रेंड्स। सॉरी, मैंने ऑफ बोल दिया फ्रेंड्स। इस तरह आप उसको ऑन कर सकते हैं फ्रेंड्स। आपका कोई भी मैसेज आएगा तो इस तरह से देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैसेज साउंड। फ्रेंड्स, इस तरह आपका फ़ोन का साउंड बजने लग जाएगा जब भी मैसेज आएगा फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगी होगी तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना। जल्दी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।